ये भाजपा कार्यालय है कि मेरा कार्यालय है? भारतीय जनता पार्टी के हर कार्यकर्ता के दिल से यही आवाज होनी चाहिए, ये मेरा कार्यालय है। ये अपनापन, इसकी अपनी एक ताकत होती है, उसका अपना एक सामर्थ्य होता है। ये मेरा कार्यालय है और जब मेरे का भाव बन जाता है तब उसके साथ एक इमोशनल अटैचमेंट की तीव्रता बढ़ जाती है। हम अपने सपनों को, अपनी आशा आकांक्षाओं या अपने व्यक्तिगत राजनीतिक जीवन के रोड मैप की पूर्ति के लिए कार्यालय नहीं है। ये कार्यालय सिर्फ और सिर्फ इस देश के कोटि कोटि जनों की आशा आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए है। ये व्यक्तियों के राजनीतिक मैप की और उसके रोड मैप की पूर्णाहुति के लिए ये परिश्रम हमारे हजारों लाखों लोगों ने नहीं किया है। और इसलिए इस कार्यालय की आत्मा हमारा कार्यकर्ता है। इस कार्यालय का सपना कोटि कोटि देशवासी हैं, उनका कल्याण है, उनके जीवन की आशा आकांक्षाओं को पूर्ण करने का, संकल्पबद्ध होने का एक पवित्र स्थान हो। उस भूमिका से इस कार्यालय को देखते हुए हम अपने जीवन को भी इस कार्यालय के सांचे में ढालने के लिए प्रयास करेंगे। मुझे विश्वास है, इमारत कितनी ही बड़ी क्यों ना हो सकता है हम दुनिया में बड़े हों, लेकिन मैं ये विश्वास से कहता हूं कि कार्यकर्ताओं को अपना घर लगता हो, ऐसा कार्यालय शायद ही भारतीय जनता पार्टी, जहां परिवार भाव होता है, वही संभव होता है और ये होके रहेगा।